पहले चोटी सी कवीता बोलेंगे वीरस पर फिर अपनी शिंगारस पर चलेंगे ठीक है तो यह मैं जो लिखी थी यह मराठों पर लिखी थी ठीक उनके बलदानों पर चोटी सी है कि सर्व शक्तिमान में जुका हूँ तेरे समान में धर कटा जिस जंग में उसी जंग का अहवान में ना सेना से ना तोपों से यह युद जीता जाएगा पता था कोई अपना अंदर से ही किला गिराएगा सिंगासन तो तू जीत गया पर इस मिट्टी को कैसे जीतेगा खून समाह मराठोगा उस धरती को तू क्या सीचेगा और उट खड़ा होगा बच्चा बच्चा उस राजे की एक आवाज में भाल लिये फिर मा को बचाने वो आएगा भाल लिये फिर मा को बचाने आएगा औ तू उसके वारों को और भेज सके करना तू उसके वारों को महादेव का प्रेलाव बन कर आएगा और धड़कटा जिस जंग में उसी जंग में जीत का परचम लेरा आएगा तो ठीक है ये चोटी जिन्हारे ये वीरस पर लिगी थी और बाकी फिर्म अपना शिंगा अरस पर चलते हैं ठीक है तो एक ये कवीता है ये मतलब की कई कई दफ़ा होता है कि कई वार लोग कई सालों बाद लौटके आते हैं ठीक है तो उसी पर एक छोटा सा लिखा था संग्षब दिर्बाकी तो कि अलफाजों को समेट कर मुझे रखने दो इन हवाओं में अब मुझे ब पराने दो मुझे इश्क के पंक लगाए उसके मोहले के लिए गस तब मुझे भनने दो बड़ी जिल्लत तो बात ये कमबगत मन माना है उसकी आँखों में अब मुझे पनपने दो क्या क्रांती लाऊंगा मैं विज्ञान के कसीदे पर धाई अक्षर प्रेम के अम मुझे भी पढ़ने दो बड़ी जिजग के बाद उसका इकरार हुआ है उसकी नाराजगी में अम मुझे उतनने दो नहीं मौन रखना मुझे खुद को इन दुवाओं में उसका नाम अब चड़ने दो बड़ी उल्फतो बाद जाकर ये आंगर मैका है एक गुलाब प्यार का अब इसमें भी खिन दे दो गुझाईशों में नहीं अजमाईशों में मुझे उसे याद करने तो क्या हुआ जव नाम हुआ से ना जुड़ो एक ग्रंथ प्रेम का मुझे भी लिखने दो कल को महतरमा मिसाले दें प्यार की एक ऐसा ही उस रांजा का मुझे बनने दो क्या हुआ जौ मैं उसका हकदार ना हुआ इस नाकामी में ही मेरे प्यार को अपनने दो तो इस कवीत में जो आख़ी शेरे वो कुछ इस तरह की गर मुझे कोई मलाल नहीं उसकी चुपी का गर मुझे कोई मलाल नहीं उसकी चुपी का इस शोड को उसकी असलाखों में कैद मुझे करने दो माना मैं कोई मुलाजिम या चोर नहीं माना मैं कोई मुलाजिम या चोर न झाल झाल झाल